हेलो दोस्तों, यह एसी के आउटडोर की हीटिंग कॉइल है जिसको आप देख सकते हो। मैं नया लगा रहा हूँ, पर नया लगाने पर देख सकते हो आप इसका जो पाइप है, कनेक्शन पाइप भाई छोटा है। तो इसमें जो 3/8 का पाइप लगा है, हमें 3/8 का ही पाइप लगाना है। आप ऐसा नहीं है कि आप उसकी जगह पे 1/4 का पाइप लगा दो। अगर आप ऐसा करोगे तो आपको हीटिंग कॉइल जो है बहुत प्रॉब्लम करेगी, एसी में एरर भी आएगा और कूलिंग सही से नहीं करेगी। तो आपको हमेशा जो पाइप उसमें लगा है, 3/8 का लगा है तो 3/8 का लगाना है, 1/4 का लगा है तो 1/4 का लगाना है। आप देख सकते हो। और उसको जो कंपनी द्वारा जिस प्रकार से वह बैंड है उसको वैसे ही रहने देना है। अगर वह छोटा पड़ रहा है तो अलग से एक पाइप लेके हमें उसको उसमें वेल्ड कर देना है, जिससे हमारा जो एसी का आउटडोर है वह बिल्कुल भी आवाज़ नहीं करेगा और आसानी से काम करेगा।